अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि आप एनटीएस का टाइपिंग टेस्ट का रिज़ल्ट कैसे चेक कर सकते हैं। इसके अलावा ये कि एनटीएस का टाइपिंग टेस्ट जो प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर डिपार्टमेंट है उसका टाइपिंग टेस्ट का रिज़ल्ट भी आ गया है। तो आपको ये 3 ऑप्शन नज़र आ रहे हैं, ओपन एप्लीकेशन, लिस्ट ऑफ कैंडिडेट्स और ऑल रिज़ल्ट। आपने ऑल रिज़ल्ट्स पर क्लिक करना है। इसके बाद आपने ये पहला ऑप्शन गवर्नमेंट ऑफ पंजाब प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर आपको नज़र आ रहा है। आपने इसकी डिटेल्स पर क्लिक करना है। डिटेल्स पर क्लिक करने के बाद आपको अपना आईडी लॉगिन करनी है। तो लॉगिन आईडी करने के बाद आपके पास ये स्क्रीन आ जाएगी। तो ये आपने ये 3 लाइन नज़र आ रही है, इन पर क्लिक करना है। इन पर क्लिक करने के बाद आपने माई एप्लीकेशन पर जाना है। माई एप्लीकेशन पर जहां आपका रिज़ल्ट शो हुआ था उसी पोर्शन में आपने डाउनलोड रिज़ल्ट कार्ड पर क्लिक करना है और आपको आपका टाइपिंग टेस्ट का रिज़ल्ट वहीं शो हो जाएगा। तो ये था एनटीएस का टाइपिंग टेस्ट रिज़ल्ट चेक करने के तरीक़ेकार। मज़ीद इस तरह की कोई भी इंफॉर्मेशन, इंटरव्यू के रिलेटेड इंफॉर्मेशन और मज़ीद इस तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाज़मी सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियोज़। अल्लाह हाफिज़।